हेलो डियर स्टूडेंट्स, क्लास 8 सोशल स्टडीज पार्ट सिविक्स, चैप्टर 2 ऑफ सिविक्स, टाइटल फीचर्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन। सो इन आवर फर्स्ट चैप्टर वी हैव स्टडीड अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन, नाउ वी विल स्टार्ट फीचर्स। व्हाट आर द डिफरेंट फीचर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाट इज द रोल एंड इट्स इम्पॉर्टेंस। सो इन द प्रीवियस चैप्टर वी हैव लर्नड अबाउट द नीड फॉर अ कॉन्स्टिट्यूशन and the role it plays in the governance of our country. So, importance of constitution. Constitution is a rule book. For example, it's like a rule book. We have to follow the rules which are given in constitution. Rules along with responsibilities are also mentioned in constitution. And the role it plays in the governance of our country. Governance, to run the country in a good manner under constitution. The government, when it works properly to run a country, that is known as governance of our country. In this chapter, we will examine the key ideas and the principles enshrined in the Constitution of India. One of the best way to do so is by examining the preamble. In Hindi, preamble is known as Uddeshika, preamble to the constitution. Now, we'll see preamble of constitution, that it's a copy of preamble. We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, and to secure to all its citizens justice, social, economic, and political liberty of thought, expression, belief, faith, and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this constitution. So, this is the preamble of our constitution. It talks about important words like sovereign, socialist, secular, democratic, republic, liberty, equality, justice. So, one by one we will see in detail all the words. Now, preamble to the constitution. The preamble is an introduction to the constitution. It's a part of introduction to the constitution. It outlines the objectives or the aims or the goals of the constitution. हमें क्या पाना है constitution, संविधान के माध्यम से, ये हमारे preamble में बताया जाता है. Objectives of the constitution and the vision guiding it. Read the preamble, as we have already read the preamble of to the constitution of India. Let us understand some of the terms in the preamble used to describe our country and its goal. सभी राष्ट्रों का अपना एक लक्ष्य होता है, गोल होता है, और उस गोल को, उस लक्ष्य को पाने के लिए कुछ रूल्स वो फॉलो करते हैं, दैट कम्स अंडर प्रीएम्बल. सो द नेचर ऑफ द स्टेट, फर्स्ट इज द नेचर ऑफ द स्टेट. किसी राष्ट्र का नेचर कैसे होना चाहिए, और द काइंड ऑफ गवर्नमेंट इंडिया विल हैव इज डिफाइंड बाय द फॉलोइंग वर्ड्स यूज्ड इन द प्रीएम्बल
like sovereign, socialist, secular, democratic and republic. The word socialist and secular, the socialist, samajwadi ya samajwad, and secular, panth nirpeksh, dharma nirpeksh, were inserted in our constitution by the 42nd amendment in 1976. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में अमेंडमेंट किया गया था, संशोधन किया गया था, 42वां संशोधन इन 1976, और उस संविधान संशोधन में कुछ शब्दों को जोड़ा गया था कॉन्स्टिट्यूशन में, तो वो शब्द हैं सोशलिस्ट, सेक्युलर. वी विल सी व्हाट डू यू मीन बाय दिस वर्ड्स. सो लेट्स बिगिन. Sovereign. The word sovereign means being completely independent and free from external control. किसी बाहरी शक्ति के प्रभाव में न होकर. India is thus free to frame its own laws and govern its people according to the principles outlined by its constitution. जो संविधान में बातें दी गई हैं, constitution में बताया गया है, as per that rules and principle we will achieve our goal. It is also free to have its own foreign policy. भारत अपनी विदेश नीति खुद बनाने के लिए free है. हमें किसी दूसरे राष्ट्रों से सहायता या सलाह लेने की आवश्यकता नहीं है. वी आर फ्री टू फॉर्म अप एनी काइंड ऑफ पॉलिसी विच विल बी इन द फेवर ऑफ आवर नेशन, जो हमारे राष्ट्र, भारत राष्ट्र के हित में होंगी. नाउ द सेकेंड वर्ड इज सोशलिस्ट. अ सोशलिस्ट गवर्नमेंट एम्स टू एंश्योर सोशल एंड इकोनॉमिक क्वालिटीज फॉर ऑल इट्स सिटीजन्स थ्रू the equal distribution of country's resources, equal pay for equal work, and by enabling a means of livelihood for all. Socialist, samajwadi dharana, samajwadi sarkar, ये जो लक्ष्य है समाजवाद का, वो दिखाता है कि हम एक society हैं, we are a social group, and we have to move together without any discrimination. We have to give equal opportunity for all. Treat work equally for better living. Now the third word is the democratic, लोकतांत्रिक, जहाँ पे लोगों का राज होगा. Democratic means based on the principle of democracy. In a democracy, the government is formed by representatives elected by the citizens of the country. जैसे हम चुनाव में अपने लोक प्रतिनिधियों को चुनते हैं, विधायक व सांसद, तो they are the representatives. They are elected by citizens of the country. Every adult citizen 18 years and above plus 18. Every adult citizen of India has the right to vote. 18 साल या 18 साल से अधिक की उम्र के जो नागरिक हैं, भारतीय नागरिक, उन्हें अपना वोट, अपना मत डालने देने का अधिकार है. The representatives once elected are responsible and accountable to the people. एक बार अगर कोई प्रतिनिधि, सांसद या विधायक चुन लिया जाता है उस देश के नागरिकों द्वारा, तो वो बाध्य होता है, उसे कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जो निभानी पड़ती हैं. नाउ द नेक्स्ट वर्ड विल सी दैट इज सेक्युलर. पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष. अ सेक्युलर गवर्नमेंट ट्रीट्स ऑल रिलीजन्स इक्वली. हम सभी धर्मों का समान आदर करते हैं, आदर करते हैं और उनका सम्मान करते हैं. And does not support any particular faith. हम किसी खास धर्म या विशेष वर्ग को मान्यता या प्रधानता नहीं देते. Every citizen of India has the right to freely practice
दियर ओन रिलीजन, सभी को अपने धर्मों का पालन करना और उनकी मान्यताओं का पालन करने का अधिकार है। द स्टेट डज नॉट इंटरफियर इन द रिलीजियस प्रैक्टिसेस ऑफ एनी पर्टिकुलर कम्युनिटी एज वेल एज लॉन्ग एज दे डू नॉट गो अगेंस्ट द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स प्रोवाइडेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। द स्टेट, भारत सरकार, केंद्र सरकार या राज्य सरकार कभी किसी के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं कर सकता जब तक कि हमारे संविधान में दिए गए फंडामेंटल प्रिंसिपल को कोई वायलेट न करे या उसका उल्लंघन न करे। व्हेन द थिंग्स आर इन द अंडर कंट्रोल और एज पर द रूल्स देन देर विल बी नो इशू लाइक इंटरफेरेंस। नाउ द रिपब्लिक, गणतंत्र, रिपब्लिक मीन्स गणतंत्र, इंडिया बिकेम अ रिपब्लिक ऑन 26 जनवरी 1950। इन अ रिपब्लिक द हेड ऑफ द स्टेट इज नॉट अ मोनार्क। गणतंत्र में जो हेड ऑफ द स्टेट है, उस राष्ट्र का जो मुखिया है, वो कोई मोनार्क नहीं होगा, तानाशाह नहीं होगा या किसी एक फैमिली से नहीं होगा कि उन्हीं का शासन चला रहा है। बट समवन हु इज इलेक्टेड बाय द पीपल इन इंडिया, द हेड ऑफ द स्टेट इज द प्रेसिडेंट हु इज इलेक्टेड फॉर अ टर्म ऑफ 5 years बाय द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द सिटीजन्स। हम सांसदों और विधायकों को चुनते हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं। वी आर इलेक्टिंग आवर रिप्रेजेंटेटिव्स एंड दीज रिप्रेजेंटेटिव्स दे इलेक्ट द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया फॉर द टर्म ऑफ 5 years। हमारे द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि हैं, सांसद या विधायक हैं, वो लोग आगे चलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। नाउ द विल सी द फेडरल गवर्नमेंट। व्हाट डू यू मीन बाय फेडरल गवर्नमेंट? सो the constitution envisages india as a union of state। हम भारतीय संविधान में फेडरल गवर्नमेंट के बारे में बतलाते हैं, आप बात करते हैं। वी टॉक्ड अबाउट यूनियन ऑफ स्टेट। भारत ये राज्यों का एक समूह है, ग्रुप है, विथ अ फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। दिस मीन्स दैट द पावर ऑफ गवर्नेंस आर डिवाइडेड बिटवीन द सेंटर लाइक दिल्ली गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट एंड द स्टेट गवर्नमेंट। तो गवर्नेंस इज डिवाइडेड, सभी राज्यों को और केंद्र सरकार को अपनी अपनी शक्तियाँ प्रदान की गई हैं, कार्य वर्किंग कैपेसिटी दे हैव गिवन और इट हैज़ बीन डिवाइडेड अमंग सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज स्टेट गवर्नमेंट। ईच लेवल हैज़ असाइंड सेपरेट एरियाज ऑफ ऑपरेशन। फर्स्ट एट द सेंट्रल लेवल, केंद्र सरकार के लेवल पे, केंद्रीय स्तर पर द पार्लियामेंट, संसद, मेड अप ऑफ लोकसभा एंड द राज्यसभा फ्रेम्स लॉज फॉर द कंट्री। एट द सेंट्रल लेवल द पार्लियामेंट, संसद, लाइक विच इंक्लूड्स लोकसभा, राज्यसभा एंड द प्रेसिडेंट, दे आर फ्री टू फॉर्म लॉज फॉर द कंट्री, फॉर द बेटरमेंट ऑफ कंट्री। The Prime Minister is the executive head of the government। सरकार का कार्यकारी मुखिया, head, प्रधानमंत्री होता है। While the President is the nominal head, जबकि राष्ट्रपति nominal head होते हैं, वो सिर्फ उन चीज़ों को approve करते हैं, उन पर sign करते हैं। The center legislates on subjects included in the union list such as defense, foreign affairs and finance। The central legislate, जो केंद्र सरकार है वो कानून बना सकती है, केंद्रीय सूची, यूनियन लिस्ट, जिसमें कुछ एरियाज आते हैं लाइक डिफेंस, रक्षा, फॉरेन अफेयर्स, विदेश मंत्रालय और फाइनेंस, अर्थशास्त्र या पैसे से रिलेटेड जो भी नियम बनाने हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्म करती है। एट द स्टेट लेवल द गवर्नर इज़ द नॉमिनल हेड, जबकि राज्य स्तर पर, राज्यों के लेवल पे,
जो गवर्नर होते हैं वो नॉमिनल हेड होते हैं उस किसी राज्य के। वाइल द चीफ मिनिस्टर, मुख्यमंत्री हेड्स द गवर्नमेंट, जबकि राज्य में मुख्यमंत्री सरकार को चलाने का एग्जीक्यूशन का कार्य करते हैं, काम करते हैं। द स्टेट लेजिस्लेचर नोन एज विधानसभा, स्टेट राज्य सरकारें विधानसभा, जिस प्रकार पार्लियामेंट, जिस तरीके से पार्लियामेंट केंद्र में है उसी तरीके से राज्य स्तर पे विधानसभा। फॉर स्टेट वी हैव विधानसभा विच मेक्स द लॉ ओनली फॉर द स्टेट, पर्टिकुलर स्टेट। देयरफॉर द स्टेट लिस्ट हैज सब्जेक्ट्स सच एज हेल्थ, स्वास्थ्य, सैनिटेशन, साफ सफाई, स्वच्छता एंड एग्रीकल्चर दैट कम विद इन द स्कोप ऑफ द स्टेट लेजिस्लेशन। द कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची, इट इज़ अ मिक्स ऑफ सेंट्रल और यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट, दिस इज अ मिक्स। द कॉन्करेंट लिस्ट कंसिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स लाइक एजुकेशन, इलेक्ट्रिसिटी एंड लेबर अमंग अदर्स। Both the state government and central government can make laws on the subjects like education, electricity. These are the subjects which have been given in concurrent list, in Hindi samvarti suchi. Dono kendra sarkar bhi niyam bana sakti hai aur rajya sarkar niyam bana sakti hai, rules, they can form the laws. But if the center and the state differ over a subject in the concurrent list, यदि इन दोनों में कुछ डिफरेंसेस हो जाते हैं, आपसी मतभेद हो जाते हैं, देन द सेंटर्स डिसीजन विल प्रिवेल ओवर दैट ऑफ द स्टेट। तो ऐसे कंडीशन में सेंट्रल गवर्नमेंट का जो डिसीजन होगा दैट विल बी अप्रूव्ड और प्रिवेल, वो माना जाएगा, दैट विल बी अप्रूव्ड। नाउ द इम्पॉर्टेंस ऑफ सेकुलरिज्म, सेकुलरिज्म इज द सेपरेशन ऑफ रिलीजन from the functioning of a state. To understand the importance of secular state, panth nirpeksh rajya or rashtra, we must be aware of the dangers of living in a theocratic state is a state whose governance is based on religious belief. Theocratic state ek khas धार्मिक मान्यता को आगे बढ़ाते हैं, उस तरीके से काम करते हैं। थियोक्रेटिक स्टेट्स रिजिडली प्रमोट एंड इम्पोज द बिलीफ एंड प्रैक्टिसेस ऑफ अ रिलीजन ऑन द पब्लिक। थियोक्रेटिक स्टेट जो हैं वो लोगों पे ज़बरदस्ती या जबरन किसी धर्म के अनुसार या उनके धर्म ग्रंथों में लिखे गए नियमों के अनुसार अपने देश को चलाने का प्रयास करते हैं, कोशिश करते हैं। दे मे डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट, पनिश और एक्सपेल, दे कैन थ्रो आउट पीपल ऑफ अदर फेथ, वो दूसरे धर्म के दूसरे धर्मों में मान्यता रखने वाले लोगों को उनके साथ भेदभाव कर सकते हैं, उनको पनिश कर सकते हैं या उनको अपने राष्ट्र से बाहर निकाल सकते हैं। Many rights and liberties can be infringed upon in the name of religion. Some theocratic states control the way people dress, what they eat, the media and the education that is imparted to its citizens. However, India is a land of great religious diversity. जबकि हमारा भारत ये विभिन्न तरह तरीके के धर्म और जातियों में बटा हुआ है और हम हर धर्म का समान आदर, समान सद्भाव से मान्यता प्रदान करते हैं और हम मिलजुल के साथ रहते हैं। विभिन्नता में भी हमारे यहाँ एकता है। वी हैव डाइवर्सिटी इन आवर रिलीजियस और रिलीजन्स बट वी आर यूनाइट, वी आर टुगेदर। While the country has innumerable examples of the peaceful coexistence of different religions, it has also had many unfortunate examples of religious and communal clashes. The makers of our constitution recognized
the importance of keeping religion separate from the state. That is the only way a country as diverse as India could be held together without compromising on our ideals, which have always fostered tolerance and empathy. हमारे जो भारत देश का संविधान है और संविधान को बनाने वाले संविधान के निर्माताओं ने इस बात को हमेशा दिमाग मन में रखा, अपने लक्ष्य में रखा कि डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी हमें एकता, सहनशीलता, लोगों के प्रति भाईचारा बना रहे, एक दूसरे की भावनाओं को हम समझें. सेक्युलरिज्म इज देयरफॉर द बेडरॉक ऑन विच द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड इंडियन डेमोक्रेसी स्टैंड. इसीलिए सेक्युलरिज्म, पंथ निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष जो ये प्रिंसिपल है जो हमारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में प्रीएम्बल में दिया हुआ है, ये क्या करता है, हम भारतीयों को एक साथ बांधे रखता है और इस देश को मजबूती प्रदान करता है. नाउ द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द स्टेट, व्हाट आर द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द स्टेट, सो विल सी वन बाय वन. रीड थ्रू द प्रीएम्बल अगेन. इन द लोअर पार्ट ऑफ द टेक्स्ट द ऑब्जेक्ट्स ऑफ द स्टेट आर लिस्टेड. सो सम ऑब्जेक्ट्स विच वेयर गिवन इन द प्रीएम्बल, जो प्रीएम्बल में दिए हुए हैं या उद्देशिका जो हमने अभी पढ़ी है उसकी, उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं, कुछ लक्ष्य दिए गए हैं. द स्टेट अश्योर्स द सिटीजन ऑफ इंडिया, राष्ट्र भारत अपने भारतीय नागरिकों को जस्टिस, न्याय, लिबर्टी, स्वतंत्रता, इक्वालिटी, समानता और फ्रेटर्निटी, बंधुत्व, भाईचारा, ये लक्ष्य प्रदान करेगा और इसकी रक्षा करेगा. सो विल सी जस्टिस. आवर कॉन्स्टिट्यूशन सीक्स टू गिव एवरी सिटीजन व्हाट दे आर इंटाइटल्ड टू बाय इन एस्टैब्लिशिंग एन इक्विटेबल एंड जस्ट सोसाइटी. सेकेंड, इक्वालिटी, ऑल सिटीजन्स आर इक्वल बिफोर द लॉ एंड हैव इक्वल अपॉर्चुनिटी. Our constitution prohibits discrimination on the basis of religion, race, caste, sex and place of birth. This provides every individual an equal opportunity for development. So we are giving equal opportunity to our Indian citizens. We are committed to provide justice to our Indian citizens. Third, liberty, azadi, swatantrata, freedom. Liberty means freedom. Our constitution protects our freedom to think, express ourselves, to follow any faith and to practice any form of worship. हम किसी भी धर्म को मान सकते हैं, हमें बोलने की आज़ादी है, अपने विचारों को समाज के सामने रखने की आज़ादी है और ये सब हमें कॉन्स्टिट्यूशन से मिला है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं. And the last objective, that is fraternity, bandhutva, bhaichara. Given the diverse culture of our country, the Indian constitution seeks to promote fraternity or the spirit of brotherhood, bhaichara, among the citizens of India. The feeling of fraternity is important for preserving national unity. Bharatiya ekta ko banaye rakhne ke liye फ्रेटर्निटी, बंधुत्व, ब्रदरहुड की भावना अत्यंत आवश्यक है, ज़रूरी है. नाउ विल सी सम फंडामेंटल राइट्स लाइक आवर कॉन्स्टिट्यूशन. फंडामेंटल राइट्स, मूलभूत अधिकार या मूल अधिकार. Our constitution guarantees every citizen of India certain rights that ensure a life of dignity, samman ke sath jeena, peace, shanti aur harmony. Harmony life mein jo pragati hum karte hain, that comes under harmony, sukh shanti. Such rights are known as fundamental rights. The fundamental rights are outlined in part 3rd of the constitution. Fundamental rights भारतीय संविधान के भाग 3 में दिए हुए हैं. They are safeguarded by the judiciary और इनकी रक्षा न्याय प्रणाली करती है, न्यायपालिका करती है, judiciary.
like court, high court, etc. In case of any of the rights are violated, the citizens can move to the court of law for their protection. The Constitution outlines 7 fundamental rights. भारतीय संविधान में 7 मूल अधिकार दिए हुए हैं. The first is the right to freedom. The Constitution guarantees certain freedom to every citizen of India. These are chiefly the right to freedom of speech or and expression, assemble peacefully without arms. Third, forms of association and union, ग्रुप बनाने का अधिकार है हमें, एक जगह शांतिपूर्वक उपस्थित होने का, जब एकत्रित होने का अधिकार है, बोलने का और अभिव्यक्ति का अधिकार है. मूव फ्रीली विद इन द टेरिटरी ऑफ इंडिया, भारत के किसी भी कोने में जाने का अधिकार है. रिसाइड एंड सेटल इन एनी पार्ट ऑफ द टेरिटरी ऑफ इंडिया, भारत के किसी भी राज्य में बसने का अधिकार है. प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और कैरी ऑन एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और बिजनेस, व्यापार करने का अधिकार है. However, the state may restrict the right to freedom in the interest of public order and to protect the sovereignty and integrity of the country. अगर राज्य को या केंद्र को लगता है कि कोई कहीं कोई चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है या गलत हो रही है, तो at that time they can take action to avoid consequences or side effects. Now we'll see. Second, right to equality, samanata ka adhikar. The right to equality guarantees every citizen of India equality before the law and equal protection of law. Kanun ke samne sabhi barabar hain. No citizen can be discriminated, kisi ke saath bhedbhav nahi kiya jayega, against on grounds of religion, race, sex, कास्ट और प्लेस ऑफ बर्थ. धर्म के आधार पे, जाति के आधार पे, लिंग के आधार पे, वर्ग के आधार पे और जन्म स्थान के आधार पे कोई वर्ग भेदभाव नहीं किया जाएगा. आर्टिकल 17 अनुच्छेद 17 अबॉलिशेस अनटचेबिलिटी एंड प्रोहिबिट्स इट्स प्रैक्टिस इन एनी फॉर्म. अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी को प्रोहिबिट करता है और इसे किसी प्रकार की मान्यता नहीं देता. आई एम सेइंग नहीं देता, हमने इसे अबॉलिश किया हुआ है. द कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो फोरबिड्स द स्टेट फ्रॉम कन्फरिंग एनी टाइटल एक्सेप्ट मिलिट्री एंड एकेडमिक वंस ऑन द सिटीजन ऑफ इंडिया. नाउ नेक्स्ट इज द थर्ड राइट, दैट इज अ राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, शोषण के विरुद्ध आपको बोलने का अधिकार है. The right against exploitation is defined in Article 23 and 24 of the Constitution. शोषण के विरुद्ध, शोषण के खिलाफ या विरुद्ध अधिकार हैं आपको या हमें. This fundamental right forbids human trafficking and forced labor. Any violation of this provision is a punishable offense. It is also prohibit the employment of children below 14 years of age in factories, mines and other dangerous jobs. Now next is the freedom, right to freedom of religion. Under the right to freedom of religion, the Constitution states that all citizens of India shall have the right to freely profess, practice and propagate any religion. हमें किसी भी धर्म को मानने का अधिकार है. Every religious community shall have the right to establish religious institutions. No religious instruction shall be provided in a state-run educational institution. So this was right to freedom of religion. Next is the cultural and educational rights. Cultural and educational rights enables a citizen of India to safeguard their language, culture and script. हमें अपनी बोली, भाषा, संस्कृतियों को संजो कर रखने का, संभाल कर रखने का पूरा अधिकार है. Under this,
The Constitution guarantees linguistic and religious minorities the right to establish and administer educational institutions of their choice. Next is the right to constitutional remedies. Right to constitutional remedies seeks to protect the citizen of India against the violation of the fundamental rights by the state. It guarantees every citizen the right to appeal to the Supreme Court for the enforcement of their fundamental rights. अगर किसी भारतीय नागरिक को ऐसा लगता है कि उसके कानूनों का या उसके अधिकारों का उल्लंघन किया जा रहा है, उसको नहीं मिल रहे, then he or she can approach or appeal to the Supreme Court. The Supreme Court has the power to issue orders or writs for the enforcement of the fundamental rights. Last is the right to education. The right to education aims to provide free and compulsory education to all children between 6 and 14 years of age. Shiksha ka adhikar. Now we'll see significance of fundamental rights. The fundamental rights protect the liberty and safety of all the citizens of the country. They strengthen the secular spirit of our country. They safeguard and the interest of minorities and the weaker sections of the society. अल्पसंख्यकों और जो weaker section से निम्न वर्ग जो कमजोर वर्ग से आने वाले समाज के लोग हैं उनका भी ख्याल constitution में रखा जाता है fundamental rights के द्वारा. They lay the foundation for a just and equitable society. So these were fundamental rights. Now we'll see directive principles of state policy. Disha Nirdesh. Directive principle of state policy are in part 4 of our constitution. So part 3 fundamental rights, part 4 directive principles of state policy. Rajya ke niti nirdeshak tatva. They are guidelines which are to be kept in mind by the government while framing laws and policy. इन नीतियों इन दिशा निर्देशों का पालन करना है जब कोई राज्य सरकार कोई नियम बना रही है नीति बना रही है तब. These direct the state to frame policies that ensure welfare, justice and development in all social, economic and political areas. However, unlike the fundamental rights, the directive principles are not enforceable by any court of law. ये कोर्ट द्वारा इन्फोर्स नहीं कराए जा सकते, प्रभाव में नहीं लाए जा सकते. ये राज्य पर निर्भर करता है, राज्य पर डिपेंड है कि वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल को कैसे लागू कर रहे हैं. Now we'll see fundamental duties. This is the last part of this chapter. Along with the fundamental rights, our constitution also lays down certain duties. हमारे कुछ कर्तव्य भी हैं, हमें अधिकार तो मिले हैं लेकिन हमें कुछ कार्य भी करने हैं. हमारे अधिक ड्यूटीज़ क्या हैं, कर्तव्य क्या हैं? That are every citizens or Indian citizen is expected to fulfill. These duties serve to protect the nation and uphold its unity. ये हमारे देश की एकता और अखंडता को बनाए रखने में सहायता करते हैं. Fundamental duties. They were added to the constitution by the 42nd Amendment Act of 1976. 42वें संविधान संशोधन के द्वारा fundamental duties को मूलभूत कर्तव्य को मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था संविधान में. The following are some duties of the citizens of India. ये इस तरीके से हैं, कुछ इस प्रकार हैं. These are to respect the ideals of the constitution, the national anthem and the national flag. Second, to defend the country and render national services whenever called upon to do so, to respect the sovereignty, samprabhuta, unity, ekta and integrity akhandata of the country.
to protect the natural environment, including forest, lakes, rivers and wildlife. हमें अपने भारत देश के जो प्रकृति ने हमें जंगल दिए हैं, जो दूसरे प्राकृतिक संसाधन दिए हैं लाइक फॉरेस्ट, लेक्स, रिवर्स, वाइल्ड लाइफ, इनकी रक्षा करना ये भी हमारा कर्तव्य है, मूल कर्तव्य है. टू सेफ गार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी, जो सरकारी संपत्ति है, जो जैसे रेलवे, बसेस एट्सेट्रा, इनकी रक्षा करना ये भी हम भारतीयों का कर्तव्य है, तभी ये भारत सुरक्षित रह पाएगा. अनलाइक द फंडामेंटल राइट्स, द फंडामेंटल ड्यूटीज आर नॉट इन्फोर्सेबल बाय लॉ. हाउएवर, ऑल सिटीजन शुड स्ट्राइव टू फुलफिल दियर ड्यूटीज रिस्पॉन्सिबली. ये किसी न्यायालय से, कोर्ट से इन्फोर्स लागू नहीं कराए जा सकते. इन ड्यूटीज, इन कर्तव्यों का पालन करना हमें चाहिए, ताकि हम एक अच्छे और जिम्मेदार भारतीय नागरिक होने का फर्ज निभा सकें. सो माई डियर स्टूडेंट्स, विद दिस वी हैव कम्प्लीटेड रीडिंग एंड सम एक्सप्लेनेशन ऑफ सिविक्स चैप्टर 2, फीचर्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन. आई होप यू पीपल हैव अंडरस्टूड सम पार्ट ऑफ आवर प्रीएम्बल. थैंक यू फॉर योर वैल्यूएबल टाइम. थैंक यू.